तो दोस्तों आज सुबह हम कहीं जा रहे थे, तभी हमारे पास कुरियर वाले का फ़ोन आया कि भाई आपका एक पार्सल है तो घर आ जाइए। हम जैसे ही घर पहुँचे तो भैया हमारा पार्सल लेके खड़े थे। ये ओमेग की तरफ से आने वाला कुछ है जो ओमेग ने हमारे लिए भेजा है, तो हम इसे अनबॉक्स करते हैं जल्दी से, देखते हैं ओमेग्स ने क्या भेजा है हमारे लिए। ये हम इसे बाहर निकाले थे लेकिन निकल नहीं रहा था क्योंकि इतनी परफेक्टली इन्होंने पैकिंग कर रखी थी ओमेग्स वालों ने। तो भैया ने हमारी मदद करी, फिर इसे हमने सील पूरी ब्रेक कर दी। जल्दी हमने देखा, तो ये हम देखते हैं ये क्या है। ये हम, ओ माय गॉड, ये तो मेरा फ़ोटो है, ये भी मिरर पर। क्या बात है, थैंक्स फॉर ओमेक्स।